आज हमारे पास एक ओप्पो A17 मोबाइल FRP रिमूव होने के लिए आया है। तो बिना कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर बॉक्स के हम लोग इस मोबाइल को FRP बाईपास कर देंगे। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देख लेना। सबसे पहले तो इसका लैंग्वेज, कंट्री ये सब सिलेक्ट करके आपको वाईफाई कनेक्ट कर लेना है, ठीक है। और ये लेटेस्ट सिक्योरिटी है, तो यहाँ पे इंडिया सिलेक्ट कर लेते हैं। नेक्स्ट और नेक्स्ट। यहाँ पे देख सकते हैं स्किप पे जाने से स्किप होता नहीं है, तो वाईफाई कनेक्ट कर देंगे। वाईफाई कनेक्ट होने के बाद नेक्स्ट करेंगे। और यहाँ पे डोंट कॉपी। देख सकते हैं यहाँ पे पिन लॉक मांग रहा है, जो कि हम लोगों को याद नहीं है। तो इसको कैसे बाईपास करना है आगे देखते रहिए वीडियो को। तो इसके लिए आपको बैक आना है, जहाँ पे वाईफाई आपने कनेक्ट किया था, कनेक्ट टू वाईफाई। यहाँ पे आई बटन है और ऊपर वाईफाई QR कोड और यहाँ पे नियर बाई और टर्न ऑन। और उसके बाद आपको यहाँ पे नीड हेल्प शेयरिंग, तो यहाँ पे नीड हेल्प शेयरिंग इसमें टैप कर देना है। करने के बाद आपको 2-4 सेकेंड वेट करना है। यहाँ पे 3 डॉट और शेयर आर्टिकल पे आने के बाद आपको सिलेक्ट करना है मैसेजिंग या मैसेज, ओके। और इसके बाद न्यू मैसेज, यहाँ से कोई भी नंबर आप सिलेक्ट कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं कर सकते हैं। उसके बाद न्यू मैसेज पे आने के बाद यहाँ पे नंबर 1 to 1 टैप करना है। करने के बाद आपको इधर नीचे जो टेक्स्ट होगा उसको डिलीट कर देना है। करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है www.youtube.com। मैंने www. नहीं दिया, गलती से स्पेस हो गया था, कोई नहीं। youtube.com और सेंड पे टैप करना है, ओके। और टैप टू लोड प्रीव्यू, और उसके बाद यहाँ पे टैप करने से आपका, सॉरी मैंने ऊपर टैप किया था, आपको ऊपर टैप नहीं करना है। यहाँ पे टैप करना है, ठीक है। तो यहाँ पे टैप करने के बाद आपका YouTube ऑप्शन या YouTube पेज खुल जाएगा। उसके बाद सेटिंग्स और यहाँ पे हिस्टोरी एंड प्राइवेसी, उसके बाद YouTube टर्म्स ऑफ सर्विस। तो यहाँ पे आप डायरेक्ट ब्राउज़र पे आ जाओगे ऑटोमेटिकली, और यहाँ टैप करके VN रोम बाईपास APK, यहाँ इसको टैप करने के बाद आपको पहला वेबसाइट पे जाना है और एलो कर देना है। और इधर आपको गूगल सर्च या सेटिंग्स मिलेगा, ओपन कीजिए। सेटिंग्स पे आ जाते हैं सबसे पहले। आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है सिस्टम सेटिंग्स पे बैकअप एंड रीसेट मिलेगा। उसके बाद रीसेट, और उसके बाद आपको सबसे पहले करना है रीसेट ऑल सेटिंग्स, और उसके बाद आपको इरेज ऑल डाटा कर देना है, ठीक है। रीसेट ऑल सेटिंग्स या इरेज ऑल डाटा। अगर इस मोबाइल से भी आपका सिक्योरिटी अप टू डेट है तो इस प्रोसेस से काम नहीं करेगा, तो उसके लिए भी वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, मिलेगा आपको।
तो उसको करने के लिए आपको क्या करना है, वीडियो में जाके एक बार चेक कर लेना। तो यहाँ पे इरेज ऑल पे जाने के बाद मोबाइल आपका रीस्टार्ट या रीबूट हो जाएगा, और रीबूट होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। देख सकते हैं ये फॉर्मेट हो रहा है डाटा साटा जो भी है। तो यहाँ पे 2-4 मिनट आपको वेट कर लेना है। अभी आपको सेटअप कर लेना है, और जहाँ पे स्किप मिलता है स्किप करके जाना है आपको, क्योंकि आपका मोबाइल का FRP बाईपास हो गया है। ओके, तो कंट्री सिलेक्ट करने के बाद कंटिन्यू, उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट, और कनेक्ट टू वाईफाई पे अभी स्किप करते हैं। मेरे ख्याल से स्किप अभी हो गया। मोबाइल थोड़ा सा हैंग जैसा हुआ था, कोई नहीं, स्किप तो हो गया है ना। तो ऊपर स्किप है, देख लीजिए एक बार, और यहाँ से बटन्स नेक्स्ट और स्किप और डन। तो इस तरह से Oppo A17 मोबाइल का गूगल अकाउंट लॉक आप बहुत ही आसानी से बाईपास कर पाएंगे। अगर वीडियो से कुछ सीखने को मिला है तो प्लीज़ मेरे चैनल को फॉलो, शेयर और लाइक ज़रूर कर देना इस वीडियो को, ठीक है। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपको शुक्रिया। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।